गाइस, आप देख रहे फौजियावसीम ब्लॉग यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे। अब ये पंजाब का खेत, वैसे हमारा खेत अभी तक नहीं आया। जब पहुंचेंगे तभी तो दिखेगा ना हमारा खेत। वैसे हमारे वहाँ यहाँ उड़ते चले यहाँ आते सीधा यहाँ चले जाते बस। हम रास्ते का सफर दिखा रहे हैं, तो रास्ते में कितने प्यारे प्यारे खेत आते हैं। हम लोग ट्रेन में इस वक्त बैठे हुए हैं। वीडियो में तो ये और ही ग्रीन हो गए हैं। वैसे रियल में देखते हैं मैंने सुबह के 6 बजे ना वीडियो बना रहे हैं हम लोग। मैं तो रात को सोया भी नहीं हूँ मम्मा। हाँ, वो गाय यार देखो। गोबर। हाँ, बहुत अच्छा लगता होगा। हम आपको जाते हुए सफर दिखा रहे हैं फैमिली को। अभी फिर से पंजाब घुमाएंगे अपने साथ, फिर से घुमाएंगे अपने साथ पंजाब। मैंने तो ज्यादा नहीं दिखाया था। अभी ज़्यादा दिखा देंगे। अभी तो सियालकोट पैलचरी भी दिखाएंगे। सुबह का खाली हम अपने गाँव में गए थे ना। वो रुकेगी, फिर हमको उतरना पड़ेगा, फिर हमको दूसरी गाड़ी पे बैठना होगा, फिर हम लोग जाएंगे, फिर पहुंच जाएंगे। अब ये रुकेगी ना, इसके बाद उतरना भी है मम्मा। हाँ जी, फिर दूसरी गाड़ी में तो बैठना है। फिर दिखा देना जाते हुए। पहले क्या फंस गए थे हम लोग गाड़ी में, पूरी गाड़ी भर गई थी। छोटे छोटे। हाँ, कब अंदर वैसे बहुत सारे लोग बैठे हुए, आपको नजर नहीं आएंगे। बॉस इसको भी देख लो। बॉस को बड़ी खुशी हो रही है कि वो दोबारा से पंजाब आ गया है। पंजाब आने की खुशी बॉस के मुंह से नजर आ रही है। ऑस्टिन नहीं आया, वो भी गुस्से से है। हमसे नाराज भी हो गया ना। हाँ, देख रहे हो अभी खेत, देख रहे हो ना इतना बड़े बड़े घास। अभी आप देख ही रहे हो, देख रहे हो कितने अच्छे हैं।
ये है बिस्कुट अभी खाएगा नहीं सारा वो खेली दो मोजिस की हो गई है शुरू पार्टी। हमें मोजिस ढूंढ रहा है चीजी। ये बैठे हुए मोजिस, मोजिस के साथ बैठी उसकी आंटी। हेलो करो। ये उनकी बड़ी आंटी बैठी हुई है मोजिस की। ये है आंटी रानी और ये है सरैया और ये बैठे हुए हैं मोजिस के अंकल। हेलो करो आप भी। तो कहाँ जा रहे हो आप? बताओ कहाँ जा रहे हो? हम पिंड में जा रहे हैं। पिंड में जा रहे हैं सियालकोट स्पेशल पे। बताओ ना। देखिए हमारा कूलर देखे और मोजिस इस वक्त पानी पी रहा है कूलर से भर भर कर। देखिएगा बाजी सरैया मुंह धो रही है और हमारे ऊपर पानी डाल रही है। गाइस अभी देखते हैं अभी मालगाड़ी मालगाड़ी माल ट्रेन लोग लेकिन माल गाड़ी दिखा रहे हैं। गांव के स्टेशन पे दिखा रहे हैं। सुबह का टाइम अच्छा मौसम है ठंडा ठंडा। दोपहर को चलो दोपहर में तो सुबह से थोड़ा पी काट लिए सुबह के टाइम तो बहुत पंजाब सुबह 7 बजे तो बहुत ठंड होती है। कि 6 बजे से वीडियो बनाना स्टार्ट। मैं इसके काम देखो भाई से कहाँ चढ़ा हुआ है। अभी ट्रेन पे हम लोग बैठे हैं। अभी आपको दिखा रहा हूँ मैं। दो चीनी ले ले अखरोट वाले ले ले पंजाब पंजाब नहीं लग रहा होगा आपको लेकिन ये पंजाब ही है। तो इस देखो इतना खेत है। ट्रेन की वजह से कैमरा भी हिल गया। अब देख लो देख रहे हो अभी गाइस हरे हरे पौधे पूरे माँ खेत। ये रहा सारा खेत। सारा ये खेत है।
नहीं चल रहा है क्योंकि इतनी तेज हवा चल रही है और ट्रेन भी इतनी तेज चल रही है। ਤਾੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਗੱਡੀ ਦੀ ਲੈਣਾ ਤਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਦੇ ਟਕ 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 ਜੋ ਕੁਝ ਕਦੇ ਕਦੇ ਨੇ ਮਿਕਸ ਕੀਤੀ ਚਲਾ ਵਾਲਾ ਦਾਲ ਵਾਲਾ ਨਿੰਬੂ ਵਾਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾਣਾ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨੇ ਪਰ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇਜ਼ ਚਲਾਉਣਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਚਾਹੀਦਾ अच्छा स्टेशन में खाने में ਨਾਸ਼ਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ नाम है ये रहा खाने वाला स्टेशन गंगा गाइस टोप चेक का है। आउट। तो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं खाने वाले स्टेशन पर। हम आपको दिखाएंगे खाने वाले स्टेशन पर नीचे उतरेंगे तो भी हम चाय पियेंगे नीचे उतर कर, नाश्ता करेंगे तब भी हम आपको दिखाएंगे। एक बंदा अंदर एक बाहर जाए चाय वाले भाई अंडे पराठे वाले भाई चाय अगर जाए फ्रेंड्स हो गए तो सामान को बैठना है काम हाँ छुट्टियाँ नहीं एक मिनट पर कितने ड्यूटियां कितनी दूर ले आगे तो चला आगे भी होंगी, आगे भी होंगी। ये देखिए भाई कितना प्यारा खाने वाला स्टेशन बना हुआ है। हाँ बेटा कैसे भी यार टैंकियां लोड करेंगे टैंकियां भराना ये देखिए गाइस हम लोग ट्रेन में थे तो ट्रेन की आपको थोड़ी सी वीडियो दिखा देते हैं हम लोग। ये मोदिस जा रहा है। हाँ जी लड़के खा लो भाई अभी आइए तो सॉरी बैठी उतरो आजा। बैठे हुए हैं तो अभी हम लोग बाहर आए थे। हेलो पीढ़ी में इधर लाओ लोड नहीं आएगी लोड बार-बार कट जाएगी लोड कटेगी लोग खलोंदी दौड़ जाएगी दौड़ जाएगी चली जाएगी हां सब तो कट नहीं मारे नहीं जो ले चल गाइस अभी फिलहाल बोलोगे आ चुके हैं और अभी हमारी गाड़ी है वहीं तो अभी हम लोग स्टेशन पे है हमारी गाड़ी तो जब ये रुकेगी तब हम लोग को उतरना है और फिर हमको दूसरी गाड़ी में बैठना फिर हम लोग हेलो सियालकोट बाय बाय। अभी आपको सियालकोट में जाकर मिलेंगे। हमारे चैनल को ज़्यादा से करना मैं ये सियालकोट कर रहे हैं वहां जाके